साइनोवियल फ्लूइड कम होने के कारण जोड़ों में चिकनाई कम हो जाती है, जिसकी वजह से जॉइंट में आपस में घर्षण बढ़ जाता है। और कुछ लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे कि जॉइंट पेन होना, खासकर चलने फिरने या दौड़ने में दर्द बढ़ जाता है। सुबह के समय जोड़ों में अकड़न होना, जिसके कारण थोड़ा भी जॉइंट को हिलाने में दिक्कत होती है और घुटने से कट-कट की आवाज आती है। इसके साथ-साथ साइनोवियल फ्लूइड कम होने के कारण जॉइंट में वीकनेस और सूजन महसूस होती है और वजन उठाने में दिक्कत होती है। दोस्तों, अगर आप लोगों को ये समस्या है, तो आपको होम्योपैथिक मेडिसिन ब्राइनी अल्वा 200 की पोटेंसी में जो इस्तेमाल करनी चाहिए। इस मेडिसिन की 4-4 बूंदें 1 चम्मच पानी में मिलाकर दिन में 2 बार लेनी चाहिए। इसका इस्तेमाल आप लोग कुछ दिनों तक करें। अगर आराम लगे और आपकी समस्या पुरानी हो, तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल आप लोग 1.5 से 2 महीने तक कर सकते हैं।